इन टाइगर के बच्चों को इनकी माँ ने न जाने क्यों छोड़ दिया था, और अगर दूसरे टाइगर को ये पालने के लिए दिए जाते तो वो उनको खा जाती। इसलिए एक गोल्डन रिट्रीवर जो कि पहले से माँ थी, उनको इनकी जिम्मेदारी दे दी गई। वो माँ भी उनको बड़े प्यार से दूध पिलाती और उनकी खूब देखरेख करती। लेकिन टाइगर कब 6 ही महीने में इतने ज्यादा बड़े हो जाते हैं कि उनकी साइज गोल्डन रिट्रीवर की अब 3 गुना हो चुकी थी। लेकिन क्योंकि उनकी परवरिश एक मासूम गोल्डन रिट्रीवर के साथ हुई थी, इसलिए वो शिकार करना कभी सीख नहीं पाए थे और सारे टाइगर्स मानो उसका खूब सम्मान किया करते थे और सच में उसको अपनी माँ मानते थे। और इस गोल्डन रिट्रीवर को शायद इस बात का अंदाजा नहीं है कि वो इस दुनिया की सबसे सुरक्षित जगह पर है। आगे और खुशनुमा वीडियोस के लिए कीजिए सब्सक्राइब BKS TV।